अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अली साजिद और मैं इस वक्त मौजूद हूँ वेस्ट अफ्रीका के मुल्क सेनेगाल के शहर डकार में। आज का जो मेरा प्लान है जी वो है यहाँ पे एक छोटा सा जज़ीरा है आइलैंड, उसका नाम है जी अंगोर आइलैंड। तो आज का मेरा प्लान है जी वहाँ पे विज़िट का। तो वहाँ पे चल के देखते हैं, नेचर को एक्सप्लोर करते हैं और उसकी खूबसूरती को देखते हैं। और उसके अलावा जी इसका मकसद सिर्फ ये है कि थोड़ा सा नेचर को करीब से जाना जाए और एक्सप्लोर किया जाए इस दुनिया को। दोस्तों से ना एक छोटा सा एक्सपीरियंस और छोटी सी एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि कम से कम ना यार अपनी लाइफ के लिए और कम से कम अपने लिए एक दिन ज़रूर निकालें हफ्ते में, जिसमें आप अपने शौक़ को पूरा कर सकें, पॉजिटिव वे में उसको लें और अपनी लाइफ को थोड़ा सा एंजॉय करें। यकीन माने ये दुनिया गुज़र रही है, ये वक्त गुज़र रहा है, ये गुज़रता जाएगा और इसने गुज़र जाना है। हमने वापस नहीं आना, हमारी ज़िंदगी सिर्फ़ एक बार ही है। तो थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालें और कोशिश करें कि जो चीज़ आपको अट्रैक्ट करती हैं, जिस चीज़ में आपका दिल है, चाहे वो कुकिंग हो, कोई भी फील्ड हो, ट्रैवलिंग हो और मतलब बाइक राइडिंग हो, कोई भी आपका शौक़ है, उसको थोड़ा सा ना अपनी ज़िंदगी को थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालें और अपनी लाइफ ज़िंदगी को जिएं थोड़ा सा। अच्छा लगेगा आपको और आप खुश होंगे और फिर आप उसकी वीडियो बनाएं, दुनिया के साथ एक्सपीरियंस को शेयर करें। यकीन माने आप बहुत एंजॉय करेंगे, आप ख़ुद भी एंजॉय करेंगे और लोग भी एंजॉय करेंगे इसको। तो थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालें। ये लाइफ किसी की परवाह ना करें कि कोई क्या कहेगा, कुछ छोड़ें सबको। अपने लिए देखें, अपनी ज़िंदगी को देखें, अपने आप को देखें और नेचर से थोड़ा सा करीब हों, एक्सप्लोर करें, अपने शौक़ को पूरा करें। तो इस पैगाम के साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। तो आज चल के विज़िट करते हैं और मुझे बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। सलामत रहें। अस्सलाम वालेकुम।
अच्छा जी, टिकट लिया है बोट पे जाने के लिए और साथ में ये जैकेट मिली है जी, लाइफ जैकेट। तो टिकट ले लिया, देखते हैं जाके। अच्छा जी, यहाँ पे आपके साथ एक छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर कर दूँ कि यहाँ पे अगर आप इस आइलैंड पे आते हैं, आपके पास एक तो स्लीपर्स होने चाहिए और दूसरा नहाने के लिए कोई शॉर्ट्स वगैरह लाजमी होने चाहिए। ठीक है, सवा मुफरत।